सिर्फ मैं पेट्रोल कार की बात कर रहा हूँ। अगर गाड़ी क्रैंक हो रही है और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है तो गाड़ी में क्या क्या दिक्कत हो सकता है, चलिए आज इस वीडियो के साथ हम आप बात करेंगे। और इस वीडियो के साथ बने रहें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। पूरे डिटेल के साथ बात करेंगे और उसमें स्टार्टिंग प्रॉब्लम, अगर कार गाड़ी स्टार्ट क्रैंक हो रहा है, स्टार्ट नहीं हो रहा है तो उसमें क्या क्या दिक्कत हो सकता है, यानी किस वजह से स्टार्ट नहीं हो रहा है। और टिप्स देंगे आपको, इससे बहुत सारे ऐसे टिप्स देंगे जो आप क्विक आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि गाड़ी क्यों नहीं स्टार्ट हो रहा है, क्या दिक्कत, तुरंत आप पता कर लेंगे कि गाड़ी की स्टार्ट क्यों नहीं हो रहा है, क्या चीज़ का दिक्कत है। तो सबसे पहले बात करेंगे एक पेट्रोल कार स्टार्ट होने के लिए हमें क्या क्या की ज़रूरत पड़ता है। देखिए 4 चीज़ों की ज़रूरत पड़ता है जो आप इस वीडियो के साथ हम बताएंगे। देखिए एक मैकेनिक एक गाड़ी स्टार्ट करने के लिए एक मैकेनिक को आज के दौर में मैकेनिक और इलेक्ट्रिशियन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर एक सिंपल सी मैकेनिक है तो सक्सेस नहीं हो पाएगा, उसके साथ साथ इलेक्ट्रिशियन भी होना ज़रूरी है। क्यों? इसका कारण ये है कि आज का जो न्यू जनरेशन आ रहा है इसमें इलेक्ट्रिकल ज़्यादा हो चुका है, ठीक है। तो ये कोशिश करें कि आप मैकेनिक के साथ साथ इलेक्ट्रिशियन भी होने की कोशिश करें, ठीक है। तो चलिए हम इस वीडियो के साथ आपको बात कर रहे हैं और अब शुरुआत करते हैं। सबसे पहले कौन ऐसी 4 चीज़ है जिससे गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं होगी, पेट्रोल कार की बात कर रहा हूँ। सबसे पहले बात करेंगे व्हीकल क्रैंक बट वॉन्ट स्टार्ट। अगर गाड़ी क्रैंक हो रही है और स्टार्ट नहीं हो रही है तो इसके बारे में हम आज बात करेंगे कि गाड़ी क्रैंक हो रही है और स्टार्ट क्यों नहीं हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है 4 ऐसी चीज़ है गाड़ी के अंदर, सिर्फ 4 चीज़ होती है जो गाड़ी पेट्रोल गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है तो वो दिक्कत हो सकता है। तो 4 चीज़ क्या क्या है? सबसे पहला जो चीज़ हो जाता है वो हो जाता है आपका फ्यूल। देखिए एक पेट्रोल गाड़ी स्टार्ट होने के लिए क्या क्या 4 चीज़ का जरूरत है वो देखिए। पहला हो गया फ्यूल, दूसरा हो गया स्पार्क, और तीसरा हो गया एयर, और चौथा हो गया कंप्रेशन। यही 4 चीज जरूरत है जो कि गाड़ी स्टार्टिंग में स्टार्ट होने के लिए जरूरत है। अगर इसमें से कोई भी चीज़ एक चीज़ कमी हो गया तो आपकी 100% गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। फ्यूल भी कमी हो गया तो भी स्टार्ट नहीं, स्पार्क नहीं हो रहा है तो भी स्टार्ट नहीं, एयर भी कमी हो गया तो भी नहीं, और कंप्रेशन लो है तो भी नहीं। एक गाड़ी स्टार्ट होने के लिए कम से कम कंप्रेशन जो है चाहिए ही, और फ्यूल भी चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ चाहिए गाड़ी स्टार्ट होने के लिए। अगर ये नहीं है तो गाड़ी आपकी स्टार्ट नहीं होगी। चलिए ये आपको पता चल गया कि गाड़ी में 4 चीज़ें ही जरूरत पड़ रही है पेट्रोल गाड़ी में स्टार्ट होने के लिए। अब ये बात करते हैं, अगर एक गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है कोई भी पेट्रोल कार, ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं? सबसे पहले हम जा देखते हैं, कस्टमर से हम इंक्वायरी करते हैं कि सर गाड़ी कैसे बंद हुआ। अब कस्टमर बात जैसे बताता है कि सर चलते चलते बंद हो गया, या हमारी गाड़ी खड़ी थी बहुत लॉन्ग टाइम से, या मैंने फ्यूल ख़त्म हो गया, या कुछ ऐसे बहुत सारे रीजंस देते हैं जिससे हो जाता है प्रॉब्लम, ठीक है। तो चलिए हम वही चीज़ आपको बात कर रहे हैं कि एक पेट्रोल आइडेंटिफाई डायरेक्ट गए कस्टमर गाड़ी स्टार्ट करने के लिए तो हमें क्या क्या चेक करने हैं। ये तो 4 चीज़ें ज़रूरत है। एक गाड़ी अगर क्रैंक हो रहा है और स्टार्ट नहीं हो रहा है तो ये हमें 100% चारों चीज़ की ज़रूरत है। तो हमें गाड़ी जाने के बाद हमें सिर्फ ये 4 चीज़ चेक करना है और इसके बाद अलावा कुछ नहीं। चलिए, तो सबसे पहले हम गाड़ी के पास जाएंगे और एक क्विक आइडेंटिफाई करेंगे। गाड़ी अगर स्टार्ट नहीं हो रही तो चलिए हम कैसे स्टार्ट करते हैं वो आज एक सुंदर सा टिप्स आपको पहले देते हैं, ठीक है। टिप्स नंबर 1 है, टिप्स क्या है? पहला टिप्स है, अगर व्हीकल स्टार्ट नहीं हो रहे तो टिप्स आपको दे रहे हैं, ठीक है। टिप्स वो है कि पुट अ स्मॉल फ्यूल इनसाइड throttle body. If vehicle स्टार्ट, मतलब लाइट स्टार्ट हो जाएगा अगर गाड़ी के अंदर कार्बोरेटर जैसे थ्रोटल बॉडी के अंदर थोड़ा सा हम फ्यूल डालेंगे और गाड़ी स्टार्ट हो जाता है, दैट्स मीन्स क्या है?
इसका मतलब ये है कि आपका गाड़ी जो है वो यानी फ्यूल नहीं दे रहा है, करंट बराबर है और कंप्रेसर भी बराबर है और हवा भी बराबर है। तीन चीज इस टिप्स से पता लग जाता है आपको क्विक आइडेंटिफाई करने के लिए। मान लीजिए एक थ्रोटल बॉडी है, आपको दिखा रहे हैं, जैसे ये हमारा थ्रोटल बॉडी है, ये आप देख सकते हैं, ये थ्रोटल बॉडी है, ठीक है। अब ये थ्रोटल बॉडी है, थ्रोटल बॉडी के अंदर ये जो हमारा थ्रोटल बॉडी, इसके अंदर स्मॉल अमाउंट, ये हम इसको ओपन करेंगे, देखिए इसको ओपन कर लेंगे, ये जो हमारा फ्लैप बना हुआ है देख सकते हैं ये, ठीक है। एयर क्लीनर का हॉज खोलेंगे और इसके अंदर थोड़ा सा हम पेट्रोल डाल देंगे। हल्का सा पेट्रोल डालने के बाद अगर गाड़ी आपका थोड़ी देर के लिए स्टार्ट हो जाता है, दैट मीन्स क्या है, आपका जो करंट है वो भी आ रहा है और हवा भी आ प्रवेश कर रहा है और आपका जो है सिर्फ फ्यूल नहीं दे रहा है, कंप्रेसर भी बराबर है, फ्यूल नहीं दे रहा है। इससे आपका अगर पता लग जाएगा। अब मान लीजिए ये पहला टिप्स आप हो गया, क्या हो गया, पहला टिप्स आपका हो गया, ठीक है। ये आपका फर्स्ट टिप्स हो गया व्हीकल स्टार्ट। अगर गाड़ी स्टार्ट होता है, देयर पुट अ स्मॉल फ्यूल इनसाइड थ्रोटल बॉडी इफ व्हीकल स्टार्ट, दैट मीन्स a spark compression, spark in compression, air is okay। हल्का पेट्रोल डालने के बाद गाड़ी स्टार्ट हुई तो जाहिर बात है, हर कोई बता सकता है कि जो स्पार्क है वो कंप्रेशन और एयर तीनों ओके है, उसमें आ क्या नहीं रहा है, उसमें सिर्फ फ्यूल नहीं है, देयर इज नो फ्यूल, मे बी फ्यूल रिलेटेड इशू। ठीक है, ये मैंने सिंपल टिप्स आपको पहला टिप्स बता दिया, ठीक है। पहला टिप्स हमारा यही है कि पुट स्मॉल फ्यूल्स इनसाइड थ्रोटल बॉडी में हम थोड़ा सा फ्यूल डालेंगे और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, करके देखेंगे। अगर गाड़ी हमारी थोड़ी देर के लिए स्टार्ट हो गया, दैट्स मीन्स कि स्पार्क और कंप्रेशन और एयर तीनों ओके है, फ्यूल हमारा आ नहीं आ रहा है। ये पहला टिप्स आपको हम सिंपल सा दे दिए। अब हम आपको सेकंड टिप्स देने वाले हैं। टिप्स नंबर 1 हो गया आपका, ठीक है। अब हम आपको देंगे टिप्स नंबर 2, ये याद रखिएगा। अब हम आपको देंगे टिप्स नंबर 2, ठीक है। टिप्स नंबर 2 हमारा जो रहेगा वो देखिए, पहला तो हम आपको बता दिया। अब टिप्स नंबर 2 रहेगा कि अगर गाड़ी, देखिए हम दूसरे बात नेक्स्ट चेक करेंगे हम स्पार्क, देखिए, और स्पार्क भी चेक करना पड़ेगा और हमें कंप्रेसर भी चेक करना पड़ेगा। तो सबसे पहले जो हम देखिए, ये हमारा वो तो हम तुरंत क्विक आइडेंटिफाई किए, इसमें हम आपको बताएंगे, इसमें थोड़ा सा लेट होगा। तो टिप्स नंबर 2 में जो है आप सबसे पहले क्या करेंगे, स्पार्क चेक करेंगे। स्पार्क चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, स्पार्क प्लग के वायर, जो स्पार्क प्लग के वायर निकालने हैं, ठीक है। जैसे आप बताते हैं, आपको बता रहे हैं, जैसे ये डिस्ट्रीब्यूटर है, ठीक है। एक तो डिस्ट्रीब्यूटर लेस रहता है, ये मेरे पास पड़ा हुआ था, इसी में आपको बताएंगे। ये डिस्ट्रीब्यूटर इसे बोला जाता है, ठीक है। और ये हमारा जो रहा, ये हम बोलते हैं अपना स्पार्क प्लग वायर, ठीक है। अब क्या करेंगे, एक स्मॉल स्क्रू ड्राइवर लेंगे, स्क्रू ड्राइवर लेना या प्लग लेना, कोई भी चीज़, ये स्क्रू ड्राइवर, ठीक है। ये स्क्रू ड्राइवर इसके अंदर पुट कर डालेंगे और इसको हाथ से पकड़ना नहीं है, ठीक है, नहीं तो करंट थोड़ा सा झटका देने का चांस है, ठीक है। तो इसको कोई यानी प्लास वगैरह से पकड़ लीजिए, ठीक है। और पकड़ने के बाद इसको बॉडी में कहीं भी टच कीजिए हल्का सा। अगर स्पार्क दे रहा है, दैट्स मीन्स क्या है, 1 बाय 1 इसमें चेक करना है और सब में अगर स्पार्क दे रहा है, ठीक है, तो समझ लिया स्पार्क ठीक है, यानी स्पार्क ओके है, ठीक है। और तीसरा रहा, उसके बाद हम चेक करेंगे कंप्रेशन। अगर कंप्रेशन भी चेक करने के लिए हम थ्रोटल बॉडी में हल्का हाथ देंगे, अगर हाथ वो खींच रहा है, एक नॉर्मली बता रहा हूँ, ठीक है। अगर आपके पास कंप्रेशन गेज नहीं है तो क्या करेंगे, थ्रोटल बॉडी में ऐसा हाथ देंगे, ठीक है। हाथ देने के बाद अगर सेल्फ मारेंगे और अगर ये हल्का सा खींच रहा है, खींचने के बाद अगर खींच रहा है तो इसका मतलब क्या है, हमारा गाड़ी का कंप्रेशन जो ठीक है, ठीक है, गाड़ी का कंप्रेसर भी ठीक है। तो ये हमारा दूसरा टिप्स रहा। और उसके बाद इतना हो जाएगा, दैट मीन्स क्या, फ्यूल नहीं आ रहा है, ठीक है। तो उसके लिए फ्यूल देखेंगे, फ्यूल में हो सकता है इंजेक्टर में करंट ना आता रहो, नहीं आ रहा है, या तो मोटर चल नहीं रहा है, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड टिप्स हो गया, जो आप देख सकते हैं। चेक स्पार्क,
स्पार्क प्लग वायर। ठीक है, स्पार्क प्लग वायर में हम करंट चेक करेंगे। इफ करंट इज ओके, दैट मीन्स फ्यूल इशू, फ्यूल रिलेटेड इशू। ठीक है, हम करंट चेक कर लेंगे और वहीं पे कंप्रेशन भी चेक कर लेंगे। ठीक है, तो ये हो गया हमारा सेकंड टिप्स। देखिए अब हम बात करेंगे कि अगर गाड़ी के अंदर फ्यूल नहीं आ रहा है तो करंट रिलेटेड इशू बात करते हैं। अब नेक्स्ट हमारा स्टेप रहेगा करंट। ये हमारा आपको स्टार्टिंग का प्रॉब्लम बता दिया। ठीक है, अगर हम नेक्स्ट हम चेक करेंगे, बात करेंगे कि करंट रिलेटेड इशू, फ्यूल रिलेटेड इशू। ठीक है, तो सबसे पहले चेक करेंगे, हम बात करेंगे करंट रिलेटेड इशू। अगर करंट नहीं आ रहा है तो क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है, करंट अगर नहीं दे रहा है, स्पार्क नहीं दे रहा है, तो हमें क्या क्या चेक करना है। ठीक है, अब अगर फ्यूल नहीं दे रहा है गाड़ी के अंदर तो क्या क्या दिक्कतें आ सकती है, क्या क्या उसके अंदर प्रॉब्लम हो सकता है। फ्यूल नहीं दे रहा है तो क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। अगर करंट नहीं दे रहा है तो उसके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है, और तीसरा चीज़ हो गया, अगर उसके अंदर कंप्रेशन नहीं बना रहा है तो क्या क्या दिक्कत हो सकती है, और अगर एयर नहीं दे रहा है तो भी क्या क्या दिक्कत हो सकती है। इस वीडियो में वो भी क्लियर करेंगे इसी वीडियो में। ठीक है, चलिए ये हो गया। बहुत अच्छी टिप्स है। ठीक है, ये क्लियर हम आप क्लियर आपको इस वीडियो में बता देंगे। और अब हम बात करते हैं करंट रिलेटेड इशू। स्पार्क रिलेटेड इशू। ठीक है, यानी बात करेंगे स्पार्क नहीं दे रहा है गाड़ी के अंदर, मान लिया स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है। ठीक है, तो क्या चेक करना जरूरी है हमें लिए। तो सबसे पहले चेक करेंगे, हमने आपको बता दिया कि स्पार्क प्लग के वायर में हमें, देखिए ये हमारा डिस्ट्रीब्यूटर है। ठीक है, बहुत सारी गाड़ियों में डिस्ट्रीब्यूटर नहीं रहता है, इग्निशन लेस रहता है। ठीक है, ये रहा डिस्ट्रीब्यूटर, और ये रहा हमारा, देख सकते हैं ये रहा एसटी कॉइल, हाई टेंशन कॉइल जिसे बोलता है, हाई टेंशन। ठीक है, ये हाई करंट पैदा करता है। ठीक है, ये डिस्ट्रीब्यूटर, ये हाई करंट पैदा करना, और ये करंट, हाई करंट पैदा करके डिस्ट्रीब्यूटर में देके, डिस्ट्रीब्यूटर क्या करता है, 1 बाय 1 डिवाइड करता है सभी इन टाइमिंग के साथ। ठीक है, टाइमली करंट प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो अब देखिए ये हो गया। अब क्या करेंगे, सबसे पहले प्रॉब्लम आ सकता है, जो आ सकता है, एक आपको देखिए अभी ये तो जो बात है आपका डिस्ट्रीब्यूटर है, जिसमें डिस्ट्रीब्यूटर लेस रहता है, जिसमें डिस्ट्रीब्यूटर नहीं रहता है, उसमें क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है अगर स्पार्क में करंट स्पार्क प्लग में नहीं दे रहा है तो। ठीक है, तो इसमें देखिए इसमें प्रॉब्लम हो सकता है, पहला जो हो सकता है, स्पार्क प्लग फॉल्टी हो सकता है, स्पार्क प्लग शॉर्ट, स्पार्क प्लग शॉर्ट हो गया तो भी करंट नहीं देगा। और दूसरा हो गया, या स्पार्क प्लग शॉर्ट हो गया तो भी ना, स्पार्क प्लग वायर जिसे बोलते हैं। तो इसमें तो आपको बता दिए, इसमें स्पार्क प्लग वायर में केबल डालना, स्क्रू ड्राइवर डाल के बॉडी में टच करना, अगर करंट दे रहा है तो स्पार्क ठीक है। तो ये हो गया स्पार्क प्लग वायर। ठीक है, तीसरा इग्निशन कॉइल। देखिए इग्निशन कॉइल हम आपको बता रहे हैं, ये तो सेंट्रो गाड़ी का है, लेकिन बाकी गाड़ियों का एक इग्निशन कॉइल, सिंगल सिंगल सिलेंडर में, एक एक सिलेंडर में एक एक इग्निशन कॉइल लगा रहता है। ठीक है, तो सभी इग्निशन कॉइल में हम चेक करेंगे। चौथा वायरिंग रिलेटेड, वायरिंग रिलेटेड इशू हो सकता है। ठीक है,
और टाइमली स्पार्क होना चाहिए। ये हो गया, टाइमली स्पार्क भी होना चाहिए होता है, फायरिंग ऑर्डर के हिसाब से ही स्पार्क होना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा स्पार्क रिलेटेड इशू। अगर स्पार्क प्लग में नहीं करंट आता है तो ज़्यादा उसमें इशू नहीं रहता है। एक होता है स्पार्क प्लग में फॉल्ट हो सकता है, इग्निशन कॉइल हो सकता है, वायरिंग रिलेटेड इशू हो सकता है, ठीक। टाइमिंग स्पार्क प्लग हो सकता है, और पांचवा चौथा ECU भी हो सकता है, जिसको इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट बोलते हैं, ECU बोलते हैं, ठीक है, वो भी फॉल्ट हो सकता है। तो इतने सारे फॉल्ट्स हो सकते हैं अगर आपकी गाड़ी जो है स्पार्क नहीं दे रहा गाड़ी के अंदर। स्पार्क रिलेटेड इशू में इतने सारे फॉल्ट्स हो सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे, स्पार्क रिलेटेड हो गया। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे फ्यूल रिलेटेड इशू, ठीक है। हमने चारों बताना है, स्पार्क, फ्यूल और कंप्रेशन और एयर। अब हम बात करेंगे फ्यूल रिलेटेड इशू। देखिए, फ्यूल रिलेटेड इश्यूज में क्या क्या हो सकता है। फ्यूल रिलेटेड इशू में हो सकता है, पहला हो सकता है एंटी थेफ्ट। एंटी थेफ्ट तो मीन्स हो गया इमोबलाइजर हो गया। जैसे इमोबलाइजर अगर काम नहीं करता है तो भी आपका जो है वो क्या है, फ्यूल नहीं देगा, फ्यूल मोटर वर्किंग ही नहीं करेगा तो फ्यूल देगा ही नहीं, ठीक है। तो एंटी थेफ्ट हो गया। दूसरा हो गया फ्यूल मोटर। तीसरा हो गया फ्यूल इंजेक्टर। देखिए हमने सब लेके आए, ये देखिए ये हो गया फ्यूल मोटर, ठीक है। इसमें दो वायर्स लगे रहते हैं, यानी इसमें तो दो ही वायर्स हैं टोटल, लेकिन आप देखेंगे तो फ्यूल का जब वायरिंग चेक करते हैं उसमें चार वायर रहते हैं। दो टू रहता है फ्यूल गेज का और दो रहता है मोटर का। तो मोटर में देखेंगे डायरेक्ट अगर करेंगे मोटर चल रहा है तो दैट मीन्स मोटर ओके है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और चौथा इसके अंदर हो गया, अगर दूसरा रहता है बाकी गेज का रहता है। इसमें जो वायर रहेंगे जाते हैं वो दो मोटे मोटे वायर रहते हैं, ठीक है, पतले वायर रहते हैं फ्यूल गेज का, ठीक है। तो ये हो गया फ्यूल मोटर आपका। और ये हमारा हो गया फ्यूल इंजेक्टर। ये देख सकते हैं ये फ्यूल इंजेक्टर है। इसमें दो वायर्स रहते हैं, एक तो डायरेक्ट इग्निशन से आता है और एक पल्स आता है जो आपका ECU के थ्रू आता है, ठीक है। तो ये हम चेक करेंगे। तो यही मैंने दो चीज़ लिखा हूँ यहाँ पे, एक फ्यूल मोटर हो गया और फ्यूल इंजेक्टर हो गया, ठीक है। तो फ्यूल इंजेक्टर में भी अगर फ्यूल बराबर देगा नहीं तो क्या होगा, गाड़ी आपका स्टार्ट नहीं होगा, फ्यूल रिलेटेड इशू के अंदर आ जाता है वो चीज़, ठीक है। और तीसरा रह गया फ्यूल फिल्टर, ठीक है। और पांचवा हो गया देखिए अभी क्या है, अगर फ्यूल नहीं आ रहा, फ्यूल प्रेशर जरूरी है, ठीक है। फ्यूल प्रेशर चेक करने के लिए आपको उसके अंदर फ्यूल का प्रेशर हाथ डालने का, एक मैकेनिक को अंदाज़ा लग जाता है। देखिए कोई भी मैकेनिक हो, इतना देर से एक्सपीरियंस रहता है तो मैकेनिक को जाहिर बात है वो गाड़ी देख के ही पता लग जाता है उसे। जब हाथ लगाएगा तो पता लग जाएगा कि इसके अंदर फ्यूल का प्रेशर है या नहीं। गेज लगाने की ज़रूरत भी नहीं है। गेज अधिकतर तो क्या जो लोकल गैरेज रहता है उसमें तो गेज फ्यूल प्रेशर गेज रहता नहीं है। तो मिस्त्री क्या करता है, वो लोकल ही चेक करता है, हाथ से ही चेक करता है, ठीक है, कि उसमें प्रेशर है या नहीं। तो फ्यूल अगर प्रेशर नहीं रहता है तो उसका क्या होता है, उसका फ्यूल का जो हो सकता है टंकी में जो फ्यूल फिल्टर, अगर फ्यूल फिल्टर भी प्रॉब्लम रहेगा तो भी, ठीक है। और टंकी के अंदर जो मोटर के अंदर जाली लगा रहता है, ठीक है, वो जाली भी चोक हो जाएगा, जाली भी जाम हो जाएगा तो भी समझ लीजिए प्रेशर नहीं देगा, ठीक है। फ्यूल प्रेशर के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं, पाइपलाइन जाम हो सकते हैं, पाइपलाइन चोक हो सकता है, या आपका दूसरा चीज़ फ्यूल फिल्टर भी जाम हो सकता है। और तीसरा रहा जैसे फ्यूल का जो फ्यूल जैसे ये है ना पंप, आपको दिखाए ना अभी ये पंप रहता है ना, इसके नीचे जस्ट जाली लगा रहता है, ये जाली अगर चोक रह गया ना तो भी आपका प्रेशर नहीं देगा, याद रखिए। तो फ्यूल प्रेशर भी नहीं रहेगा तो भी फ्यूल रिलेटेड इश्यू के अंदर आ गया, ये प्रॉब्लम आता है, ठीक है। और चौथा जो ये आपका रहेगा वो छठा रहेगा वो इश्यू भी रहता है, इश्यू प्रॉब्लम आ गया।
फ्यूल पंप रिले भी हो गया था। सबसे पहले हम चेक करते हैं, अगर फ्यूल नहीं आता है तो सबसे पहले चेक करते हैं एंटी थेफ्ट, फर्स्ट टाइम ये चेक करते हैं सिक्योरिटी लाइट वगैरह ब्लिंक नहीं कर रहा है। तीसरा हम चेक करते हैं, दूसरा चेक करते हैं फ्यूल मोटर्स चेक करते हैं, ठीक है, फ्यूल पंप रिले चेक करते हैं। पहला चेक करते हैं, पहला जो एंटी थेफ्ट होता है उसको चेक करते हैं, दूसरा फ्यूल पंप रिले चेक करते हैं, और तीसरा हम फ्यूल का प्रेशर चेक करते हैं। उसके बाद हम फ्यूल मोटर हो गया, फ्यूल इंजेक्टर में करंट आ रही है या नहीं आ रहा है, हम वायरिंग भी चेक करते हैं। वायरिंग, इतने सारे इश्यूज आते हैं फ्यूल प्रेशर, फ्यूल के अंदर फ्यूल रिलेटेड इशू आते हैं, तो इतने सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हम चेक करेंगे, ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब आपको मैंने स्पार्क रिलेटेड बता दिया, फ्यूल रिलेटेड इशू बता दिया। अब हम नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट हम करते हैं कंप्रेशन। जो आपको मैंने बताया था, कंप्रेशन अगर नहीं बन रहा है, गाड़ी के अंदर कंप्रेशन नहीं है तो बिल्कुल गाड़ी स्टार्ट होगा नहीं, ऐसी दिक्कत है। तो कंप्रेशन देखिए, कंप्रेशन रिलेटेड पहला तो हो गया टाइमिंग बेल्ट, टाइमिंग बेल्ट या चेन, ठीक है। टाइमिंग बेल्ट ब्रोकन, चेन भी ब्रोकन, टूट गया तो होगा क्या भाई, इसके अंदर कंप्रेशन बनेगा नहीं, ठीक है। कैम शाफ्ट ब्रोकन, कैम शाफ्ट टूट गया तो भी नहीं। वाल्व, वाल्व लीकेज, ठीक है। मेजर, हाँ ये भी होता है, क्या बोलते हैं अपना, मेजर वैक्यूम लीकेज, ये सारे कंप्रेशन रिलेटेड आता है। टाइमिंग बेल्ट अगर चेन टूट गया तो भी दिक्कत, तो भी कंप्रेशन नहीं बनाएगा। कैम शाफ्ट टूट गया तो भी, बल्ब लीक हो गया तो भी, मेजर वैक्यूम लीकेज होता है तो भी गाड़ी के अंदर कंप्रेशन नहीं बनाता है, ठीक है। ये सारे चीज़ कंप्रेशन के अंदर आ गया। हमने एक पेट्रोल व्हीकल स्टार्टिंग की बात कर रहा हूँ, जिसमें से सारे चीज़ इशू रिलेटेड भी आपको बताया, स्टार्टिंग प्रॉब्लम में क्विक आइडेंटिफाई और ऐसे भी बताया हूँ, ठीक है। ये हो गया कंप्रेशन रिलेटेड इशू। और नेक्स्ट हम चेक करेंगे एयर, एयर रिलेटेड इश्यू तो बहुत इजी तरीका से भाई हो सकता है। एयर फिल्टर चोक, एयर फिल्टर चोक हो गया, ठीक है, एयर फिल्टर चोक हो गया। हॉर्स ब्रोकन हो गया, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। एयर फिल्टर ज़्यादा करके ब्लॉक हो जाता है या उसका एयर फिल्टर चोक हो जाता है। एयर फिल्टर हो सकता है, देखिए अभी क्या होता है, एयर फिल्टर के अंदर जो है ना, उधर जगह खींचने के लिए, हवा खींचने के लिए, एयर शक करने के लिए जगह गैप बना रहता है, ठीक है। बहुत सारे टाइम ऐसे कैसे क्या होता है, चूहे ने अंदर पूरा अंदर डाल देता है, क्या जंतर मंतर क्या होता है, वो सब सारी चीज़ डाल देते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, हवा खींचने में तो दिक्कत होगा, पूरी तरह से हवा अगर नहीं सक कर पाता है तो गाड़ी पिकअप एकदम डाउन हो जाएगा या तो व्हीकल स्टार्ट नहीं होगी, ये सारे प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो मैंने इस वीडियो में मैंने आपको बताया सिर्फ पेट्रोल कार का स्टार्टिंग प्रॉब्लम, जो अगर गाड़ी क्रैंक हो रहा है बट नहीं स्टार्ट हो रहा है तो गाड़ी के अंदर बता दिया आपको। अगर इसमें और कुछ जानकारी जानना है तो आप बिल्कुल हमसे बात कर सकते हैं या कमेंट के थ्रू हम पूछ सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं। हो सकता है कुछ वीडियो इसमें कुछ बातें ऐसे छूट गया रहेगा, ठीक है। तो मैंने अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से, जितना भी मैं एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको मैंने शेयर किया। देखिए एक मैकेनिक ही इतने चीज़ को आइडेंटिफाई कर सकता है, सही तरीके से चेक कर सकता है, ठीक है। तो मैंने ये आपको बता दिया। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं और कोई अच्छी टॉपिक लेके आएंगे। तब तक हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को अपने दोस्तों के भी साथ शेयर करें। हमने फर्स्ट ये अपना चैनल स्टार्ट किया है, इसमें से मैंने विदाउट माइक, जो हमारे पास देख सकते हैं माइक भी नहीं है, बिना माइक का ही मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। और मैं इस वीडियो को मोबाइल के थ्रू रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ आप लोग को अच्छी जानकारी देने के लिए, आपको अच्छी बातें बताने के लिए और आप तक पहुँचाने के लिए।
आप बिल्कुल हमारी बातों से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को आपको मिलेगा। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग।